बरसात में चारों ओर खेत में पानी भर जाती है। ऐसे में जब तेज़ बारिश होती है तब खेत के अगल बगल पानी की धार तेज़ी से बहने लगती है। ऐसे में छोटे छोटे गड्ढा और नाली की भांति तैयार हो जाती है। जब लोग को एक छोर से दूसरी छोर जाना होता है या पशुओं को ले जाना होता है तो बहुत सारे दिक्कतों की सामना करनी पड़ती है। यहाँ पर देख सकते हैं इन छोटे छोटे बकरियों को पानी की धार को पार कर